ठीक है, चलते हैं इस केमिकल प्रॉपर्टीज को एक एक्टिविटी से समझते हैं। इस तरीके का अरेंजमेंट सेटअप कर लेना है। एक स्टैंड में हमने एक टेस्ट ट्यूब को क्या कर लिया है, फंसा दिया है। ये टेस्ट ट्यूब है हमारा, और इस टेस्ट ट्यूब के अंदर में हमने सल्फ्यूरिक एसिड डाला है, और सल्फ्यूरिक डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड है, और इसमें जिंक के ग्रैनुल्स डाले। यहाँ पे हमने कॉर्क फंसाया है, और इधर से ऐसे करके डिलीवरी ट्यूब्स हमने सस्पेंड किया है। अब इस डिलीवरी ट्यूब को हमने सोप सॉल्यूशंस में डाला है, क्योंकि हम लोग ये ऑब्जर्व करना चाह रहे हैं कि जो गैस बन रहा है वो गैस हमें दिखेगा नहीं, क्योंकि ट्रांसपेरेंट गैस है। बट ये जब सोप सॉल्यूशन में जाएगा, बचपन में हमने गेम खेला है ना, क्या करते थे, सोप सॉल्यूशन में आते थे, ब्लो करते थे, तो क्या होता था, बबल्स आता था। वो बबल्स क्या होता था, तुम्हारे द्वारा जो ब्लो किया हुआ एयर है वही तो ट्रैप होता था उसमें। तो यहाँ पे सोप मॉलिक्यूल से जब बबल उठना स्टार्ट होगा तो हम लोग कहेंगे कि यहाँ पे रिएक्शन से स्टार्ट हुआ है। अगर रिएक्शन से नहीं होता तो गैस बनता नहीं, कुछ भी चेंजेस नहीं आता। और इवोल्यूशन ऑफ गैस क्या है, एक साइन है केमिकल रिएक्शन का, जो कि हमने पहले वाले चैप्टर में पढ़ा है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही जिंक के ग्रैनुल्स में हम लोग डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डालेंगे, तो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड जिंक के ग्रैनुल्स के साथ क्या करेगा, रिएक्शंस करेगा। जैसे रिएक्शंस करेगा, गैस के बबल क्या होंगे, यहाँ से इवॉल्व होंगे, और इस डिलीवरी ट्यूब से ट्रेवल करते हुए कहाँ पहुंच जाएंगे, तो सोपी सॉल्यूशन में पहुंच जाएंगे। सोपी सॉल्यूशन में पहुंचेगा, यहाँ से बबल उठना स्टार्ट होगा। तो तुमको पता चल रहा है कि यहाँ पे गैस तो बन रहा है, और गैस किधर किधर जा रहा है ये भी पता चलेगा। अब इस गैस के ऊपर में जलती हुई कैंडल आप लाओ, हाँ, तो पॉपअप साउंड के साथ हाइड्रोजन गैस हमारा क्या होता है, बर्न होता है। ये हमेशा याद रखना है।